ब्रेकिंग न्यूज। आज सोने की कीमतों में जोरदार उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। दिल्ली में सोना आज 8,50,000 रुपए प्रति 10 ग्राम पर पहुंच गया। वहीं मुंबई में रेट थोड़े नीचे 8,20,000 पर है। इस तेजी और गिरावट ने निवेशकों में हलचल मचा दी है। विशेषज्ञ कह रहे हैं कि अगले हफ्ते सोना ऊपर जा सकता है, इसलिए निवेशकों की नजरें पूरी तरह से मार्केट पर हैं। अगर आप भी गोल्ड में निवेश करने वाले हैं तो बने रहिए अपडेटेड और समझदारी से निर्णय लीजिए।